क्या हुआ? हेलो, हमारे घर में मेहमान हैं, ये सुबह के मेहमान जी हैं। हाँ जी, क्या चाहिए? दुद्धू, रुक जाओ, अभी गर्म करके ला रही हूँ, 2 मिनट रुको। और ये दूध गर्म हो रहा है मर्सी महाराज जी के लिए। इसका नाम मर्सी है और प्यार से मैं इसको मर्सी महाराज जी बोलती हूँ। इसको कम से कम 3 साल के आसपास हो गया है। ये हमारे घर के बाहर जो पार्किंग है, पार्किंग एरिया में ये रहता है ये। और फ़िलहाल तो अभी ठंड ज़्यादा हो रखी है, तो हमने इसका बिस्तरा सीढ़ी के नीचे इस तरफ हमने इसका बिस्तरा लगा रखा है। और सबसे पहले सुबह उठते साथ ही इसको हमारे घर का दूध चाहिए होता है, तो इसी बर्तन में ये दूध पीता है। और बाकी और बर्तन में दूध पीना पसंद नहीं करता है ये। खा लो, अच्छी तरह खा लो।